हेलो साथियों, आज मैं उत्तराखंड के चमोली ज़िले के आदिबद्री क्षेत्र के जुलगढ़ गांव में स्थित ये ब्लॉग बनाने जा रहा हूं। इधर देखिए, आज इतनी तपती धूप में बहुत गर्मी पड़ रही है क्योंकि शाम को बारिश ने आ जाना है, इसलिए अभी थोड़ा धूप पड़ती है। दिन का समय है। ये हम लोगों का कैटल यार्ड है और उसके बाद ये हमारे अखरोट के पेड़ हैं और ये केले के पेड़ हैं। इनमें केले लग रहे हैं। अब ये आम के पेड़ हैं। ये हमारा गार्डन है जिसमें बीन्स लगे हुए हैं और इधर भी केले के पेड़ हैं। ये मेन एंट्रेंस है नीचे से रास्ता ऊपर आने का। ये विशाल अखरोट के पेड़ यहाँ पर हैं। उसके बाद ये माल्टा के पेड़ भी हैं। ये पक्षियों के लिए हमने पानी पीने के लिए रखा है। ये अंगूर की बेल आप देख रहे हैं, इसमें अंगूर भी लगे हुए हैं और अब ये अंगूर पक रहे हैं। ये आम के पेड़ हैं। ये हमारा चुकंदर बीटरूट्स का गार्डन है, इसमें चुकंदर लगे हुए हैं। और उसके बाद ये जो आगे हमारा घर आने जा रहा है, ये घर का प्रांगण शुरू हो गया है। ये भी एक अखरोट का पेड़ है। ये रास्ता है। ये देखिए, बहुत दिन दोपहरी गर्मी लगी है। ये हमारा ये आम के पेड़ यहाँ पर हैं। अब ये आम लगे हुए हैं। ये हमारा एक पालतू डॉग है, ये यहाँ पर आराम कर रहा है। उसके बाद साथियों, ये मेरा घर है। ये हमारा घर यहाँ पर है और मैंने एक परंपरा डाली है कि हम बच्चों को अपनी भाषा बोली, चाहे हम कुमाऊँ के हैं या गढ़वाल के हैं, अपनी भाषा बोली को देखें, बोलें, साथ ही बच्चों को एक इतिहास बताएं। जिस प्रकार मैंने एक इतिहास ये किया है कि अपने अतीत और वर्तमान के लोगों का एक नामावली इतिहास के तौर पर यहाँ पर रखा है। साथियों, आज आवश्यकता है किस प्रकार से हमने अपने इस उत्तराखंड को पलायन से बचाना है। पलायन में लोग काफ़ी पलायन कर चुके हैं इधर से, क्योंकि एकमात्र भरोसा यही है कि हम अपने बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं। हमारे उत्तराखंड चाहे कुमाऊँ है या गढ़वाल है, पूरे उत्तराखंड हिल एरिया में जो है साथियों, शिक्षा, चिकित्सा और सड़कों का बहुत अभाव है, जिस कारण से लोग यहाँ से पलायन कर रहे हैं। हमारा यही प्रयास रहा है कि यहाँ के बाग बगीचे हम संजो कर रखें। ये देखिए, यहाँ ऊपर कीवी के पेड़ भी लगे हैं। ये बेल का पेड़ है, इसमें भी पत्ते आ रहे हैं। ये माल्टा है, ये अमरूद हैं। ये छोटे मोटे हमारे गार्डन हैं। इसमें पत्ता गोभी, कैबेज की खेती होने जा रही है। ये बेलें हैं। अब ये जो है धीरे धीरे हम यहाँ पर इनको संजो रहे हैं। तो साथियों, यही है मेरा कहने का मतलब है कि पलायन को हमें रोकना है तो स्वयं हमें कर्मठ और मजबूत होना पड़ेगा। जिस प्रकार आप देख रहे हैं, जिस प्रकार से कि हनुमान जी ने लक्ष्मण जी के लिए जब संजीवनी बूटी लेने गए तो उन्होंने क्या किया, पूरा जो है द्रोणागिरी उठा करके संजीवनी बूटी का पहाड़ जो है वो लक्ष्मण के लिए ले आए थे। तो साथियों, यही प्रकार से हम भी यही कह रहे हैं कि अगर हमारे इस क्षेत्र में शिक्षा, चिकित्सा और सड़कें बनना शुरू हो जाए, हमारे जो आजकल के प्रशासन हैं और जो हमारा शासन है वही इस ओर ध्यान दें तो बहुत कुछ हो सकता है। ऐसा ही मेरा मानना है कि जब तक ये चीज़ें नहीं हैं तब तक ये पलायन होता रहेगा। हम जिनको आज हम वोट दे रहे हैं, अपने नेताओं को हम चुन रहे हैं और उन नेताओं को चुनने के बाद वो एकमात्र एक जगह चले जा रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात नहीं है। यहाँ से पलायन होना संभव है।
अगर ये सुविधाएं हमें मिल जाए तो यहाँ पलायन बिल्कुल भी नहीं हो। ये साथियों जो है ये रोड नीचे दिखाई दे रही है आपको, ये जो सड़क है ये NH है, कर्णप्रयाग से नैनीताल, द्वारहाट, रामनगर और रानीखेत को जाने वाली ये रोड है। आप देख रहे हैं नीचे में यहाँ ये गाड़ी जा रही है और यहाँ से बड़े बड़े ट्रांसपोर्टर अपने ट्रक बसें यहाँ से लगातार जाती रहती हैं। ये सामने आदि बद्री का इंटरमीडिएट कॉलेज है जो कि हमें पेड़ों की छाया में दिखाई दे रहा है। ये फिर पुनः मेरा घर, यहाँ पर आप देख रहे हैं किस प्रकार से यहाँ पर जनता जनार्दन, ये देखो ये फूल खिले हुए हैं, यहाँ पर बहुत ही मनोहारी ये फूल लगे हुए हैं। तो साथियों मैं यही बोलना चाह रहा हूँ कि ये जो पलायन हो रहा है हमारे उत्तराखंड से, ये किस प्रकार रुकेगा। इसके लिए सबको एक मैसेज देना पड़ेगा, एक संदेश देना पड़ेगा कि हमने ये पलायन रोकना है। जब सभी एकजुट हो जाएंगे, जिस प्रकार से हम झाड़ू को एकत्र करके, एक तिल्ली से कुछ नहीं होता है, सब एकत्र करके झाड़ू बन करके सारी गंदगी को दूर कर देता है, ठीक उसी प्रकार से साथियों हमने ये भी करना है कि हमने ये पलायन को रोकने की कोशिश करना है, शासन प्रशासन को जगाना है और हमने क्या करना है कि सड़कों के लिए उन्हें प्रेरित करना है कि भाई हमारे यहाँ सड़क बनाइए, हॉस्पिटल बनाइए, शिक्षा संस्थान खोलिए। अगर यहाँ शिक्षा संस्थान हॉस्पिटल आ जाए तो कौन बाहर जाना चाहेगा, स्वयं सोचने वाली बात है। तो इस प्रकार से हम अब एक एक करके, और दूसरा मेरा ये मानना है कि अपनी जो भाषा बोली है इसको भी हमने नहीं छोड़ना है। स्थानीय क्षेत्रीय भाषा जो है इसको हमने छोड़ना नहीं है। जब तक हम अपनी भाषा बोली अपने बच्चों के साथ नहीं बोलेंगे तो ये बच्चे भी वापस केवल मात्र हिंदी और इंग्लिश ही बोलने तक सीमित रह जाएंगे। तो इस प्रकार से साथियों मेरा यही कहना है कि हम कुछ भी बने, कहीं भी जाएं, लेकिन अपनी मातृभाषा को न छोड़ें। हिंदी भाषा, हिंदी बोली, हिंदी भाषा और इंग्लिश भाषा लैंग्वेज जो है ये स्कूल और कॉलेज में भी पढ़ाई जा सकती है, सीखी जा सकती है, लेकिन ये अपनी मातृभाषा कहाँ से सीखी जाती है, इसका कोई औचित्य नहीं है। अगर ये गुम होगी तो हमारा संस्कार, हमारी जो संस्कृति है वो भी समाप्त होगी, हमारी सभ्यता भी बदल जाएगी, हम पश्चिमीकरण की ओर बढ़ते चले जाएंगे। तो इस प्रकार हम भारतीयता को अपने साथ लें साथियों, और अपने जो है इस प्रकार से हम अपने क्षेत्र के पलायन को रोक सकते हैं। मेरा ये बोलने का मतलब तात्पर्य यही है कि हम अपने सुविधाओं को एकत्र करें। जब हमारी सुविधाएं एकत्र होगी, हमारे यहाँ अच्छी सड़कें बनेगी, हमारे यहाँ अच्छे हॉस्पिटल चिकित्सालय बनेंगे, तो निस्संदेह यहाँ की तरक्की उन्नति हो सकेगी। अब आप देखिए कि शिक्षा के क्षेत्र में भी देखिए, लोग देहरादून पढ़ा रहे हैं, कोई हल्द्वानी पढ़ा रहा है, कोई रामनगर पढ़ा रहा है, कोई कोटद्वार पढ़ा रही है, हमारे अच्छे श्रीनगर पढ़ा रहे हैं। ये हमारे अच्छे क्षेत्र हैं उत्तराखंड के। लेकिन सुदूर जहाँ हम दुर्गम क्षेत्र बोल रहे हैं, वहाँ के बच्चे चाहे वो CBSE बोर्ड के हैं या उत्तराखंड बोर्ड के हैं, वो अव्वल नंबरों से पास हो रहे हैं। तो क्या कारण है ये? क्या शिक्षा यहाँ नहीं है? क्या यहाँ पर अभ्यास नहीं हो सकता है? अध्ययन यहाँ नहीं हो सकता है? कमी है मात्र इंस्टीट्यूट की, कमी है ऊंचे संस्थान को, शिक्षा संस्थानों की। यहाँ पर आप देखते हैं गर्भवती स्त्रियाँ गाँवों में, यहाँ सड़क नहीं है तो वो किस समय जो है डिलीवरी समय में कितनी उनको कठिनाइयाँ उठाना पड़ती है, कहाँ दूर जाना पड़ता है, चिकित्सालय दूर दूर हैं। अगर चिकित्सालय हॉस्पिटल हैं तो उसमें डॉक्टर ही नहीं है, बिना डॉक्टर के उनके क्या औचित्य है, कुछ भी नहीं है। आइए साथियों, तो हम इस संदेश को, मैं अपने ब्लॉग के माध्यम से यही संदेश देना चाह रहा हूँ कि उत्तराखंड से पलायन को रोका जाए। अच्छे शिक्षा संस्थान और अच्छे चिकित्सा संस्थान और हमारे यहाँ खुलने चाहिए, यहाँ सड़कें बननी चाहिए, यहाँ का शासन, जो यहाँ के मंत्रीगण हैं वो भी ये ध्यान दें, और जो यहाँ का प्रशासन है वो भी जनता का ध्यान दे। यही मेरा कहना है। जय हिंद साथियों।